नमस्कार होम्योपैथिक मित्रों, मैं डॉक्टर श्यामल किशोर होम्योपैथी मेड इजी के तहत सॉल्व केसेस की एक श्रृंखला मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। होम्योपैथी को आसान बनाने का, होम्योपैथिक प्रिस्क्रिप्शन को इजी बनाने की जो नई तकनीक की विकसित हुई है, इस तकनीक की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि आप रोगी के कुछ मिनटों के बातचीत के आधार पर राइट और सिमिलर मेडिसिन को तक पहुंच सकते हैं। और यह सिमिलर मेडिसिन तक पहुंचना इतना आसान हो गया है कि मैं बहुत सारे केसेस आज सॉल्व करने में सक्षम हो गया हूं, जहां हमें रोगी के साथ बहुत कम समय लगता है केस टेकिंग में और रोगी ठीक हो जाते हैं। होम्योपैथी मेड इजी और इजी प्रिस्क्रिप्शन के इस सिंप्लीफाइड मेथड को मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। केस नंबर 1, ये केस जो मैं प्रस्तुत कर रहा हूं आज, ये जो सॉल्व हो चुका है, ये है 77 वर्षीय एक पुरुष रोगी का। 3 महीना पहले रोगी के लड़के हमारे पास अपॉइंटमेंट लेकर के गए कि मेरे दादाजी को आपके पास दिखाने लाना है। मैं बोला ठीक है, लेकर के आइए। उन्होंने अपॉइंटमेंट लिया, लेकिन अपॉइंटमेंट लेने के बहुत दिन के बाद पुनः अपॉइंटमेंट के लिए आए और पुनः अपॉइंटमेंट के बाद उन्होंने दिखाने के लिए लेकर आए। उन्होंने बताया कि जब हम पहली बार पिताजी को फ़ोन करके बुलाए, उन्होंने आने से मना कर दिया। उन्होंने कहा कि कैसे डॉक्टर हैं जो फ़ोन से बातचीत करके दवा नहीं दे सकते। आप जाओ, उनसे बात करो, मेरी बात करा दो और आप लोग दवा प्रिस्क्रिप्शन बना करके मुझे दवा भेज दो, मैं ठीक हो जाऊंगा। लेकिन लड़के ने कहा कि नहीं, डॉक्टर साहब खुद आपको बुला रहे हैं। फिर उन्होंने आए नहीं, हमें पुनः जाना पड़ा उनके पास लाने के लिए और आज हम उनको लेकर के आपके पास लाए हैं। मैंने देखा दादाजी लड़खड़ाते हुए क्लिनिक में प्रवेश किए थे, आए और बैठ गए। मुंह में तंबाकू भरा हुआ था और बात करने में उन्हें दिक्कत हो रही थी और इधर उधर वो देख रहे थे कि कहीं तंबाकू फेंकने की जगह तो नहीं है। फिर उन्होंने तंबाकू को ओठ से लिया और हाथ में ले लिया और फिर बात करने लगे। उन्होंने बोला कि क्या डॉक्टर साहब, आप फोन से दवा नहीं दे सकते थे? आप लोग कैसे डॉक्टर हैं? आप लोगों को तो फोन से दवा कर देना चाहिए था, भेज देना चाहिए था, हमको बुलाने की जरूरत पड़ी। कोई बात नहीं, पूछिए क्या तकलीफ के बारे में बताऊं मैं आपको? लड़का ने तो सब आपको बता ही दिया होगा। मैं बोला नहीं दादाजी, आप अपनी तकलीफ खुद से बताइए। बोला कि मैं क्या बताऊं, मुझे खांसी है, श्वास है, दम की तकलीफ है, जोड़ों में दर्द है, कमजोरी है, आलस है, कितनी बताऊं? और आपकी क्लिनिक कितना ऊंचा है, सीढ़ियां चढ़ने में भी मेरी हालत खराब हो गई। क्या आप लोग नीचे नहीं क्लिनिक कर सकते? मैं बोला कि बताइए, मैं कोशिश करूंगा। उन्होंने बताया कि मुझे जो बताना था मैं बता दिया, और कुछ पूछना है तो मेरा लड़का है, पूछ लीजिए। तो उनके लड़के ने बताया कि मेरे पिताजी बात बात में चिढ़ जाते हैं, हमेशा लेटे रहते हैं और हमेशा अगर कुछ पूछें तो चिढ़ करके जवाब देंगे। हम लोग अच्छे के लिए बोलेंगे कि आप नहा लीजिए, गर्म पानी पीजिए, तो इनको लगता है कि हम लोग उनके गलत के लिए बोल रहे हैं। अच्छे बात को भी ये बुरा लगा लेते हैं, मन में लगा लेते हैं और हमेशा किसी न किसी की शिकायत करते रहेंगे। इनके मुंह खोलने का मतलब है कि ये कुछ न कुछ किसी की शिकायत करेंगे और नहीं तो शांत रहते हैं। इसके अलावा और कुछ करते भी नहीं हैं। हम लोग कुछ काम कहेंगे कि नहा लीजिए, ये कर लीजिए, तो चुपचाप पड़े रहेंगे, जहाँ तहाँ थूक देते हैं।
हम लोग मना करते हैं, फिर भी ये खुद से इधर उधर टहलते रहते हैं। हम लोग बोलते हैं कि आपको जो कुछ भी चाहिए आप बोलिए, हम लोग ला देंगे। आप चलते हैं और गिर जाते हैं, कभी इधर ठोकर लग जाता है, कभी उधर ठोकर लग जाता है, कोई सामान हाथ से गिर जाता है, तो आप लोग हमें बता दीजिए, आप बता दीजिए, हम लोग ला करके दे देंगे। फिर भी पिताजी सुनते नहीं हैं। फिर पिताजी को रहा नहीं गया, उन्होंने बताया कि मैं क्या करूं, इन लोगों की नीयत ही ऐसी है। मैं जैसा सोचा था वैसा ये लोग सत्कार भी मुझे यहाँ नहीं कर रहा है। मुझे ऐसी अपेक्षा नहीं थी कि मेरे साथ ये लोग ऐसा व्यवहार करेगा। एक तो 10 दिन हो गए मुझे नींद नहीं आ रही है जब से यहाँ आया हूँ, और वैसे भी मैं कहीं भी जाता हूँ मुझे नींद नहीं आती है। आप मुझे जितना जल्दी हो सके ठीक कर दीजिए, मैं अपना पुनः गांव चला जाऊं। मैं वहीं ठीक रहता हूं, मुझे दूसरी जगह कहीं अच्छा नहीं लगता है। मैंने बोला कि और कुछ बताइए आप अपने बारे में, खांसी कब होती है, कब घटता है, कब बढ़ता है, कैसे रिलीफ मिलती है। उन्होंने बोला कि ये तो हमेशा चलते रहता है, जब खांसी होती है तो घुटनों में भी दर्द हो जाता है, चलने में तो दर्द होता भी है, खांसते समय और ज़्यादा हो जाता है। मैं बोला कि आपको सबसे अच्छा कैसे लगता है? उन्होंने बोला कि अच्छा तो कुछ नहीं लगता है, इन लोगों के व्यवहार तो मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है, और आप शिकायत तो आपसे भी है कि अगर आप दवा दे दिए होते तो मुझे यहाँ आना नहीं पड़ता। मैंने बोला कुछ नहीं। इतना सुनने के बाद मुझे केस समझ में आ गया। मैं आपसे एक निवेदन करूंगा कि यहाँ पर इसको स्टॉप कर दीजिए और आप अपने समझ से इस केस को एनालिसिस कीजिए। प्रिस्क्रिप्शन मेड इजी और सिंप्लीफाइड प्रिस्क्रिप्शन की जो खोज हुई है, इसके तहत हम रोगी से थोड़ा बातचीत करते हैं और बातचीत के आधार पर हम दवा का चुनाव करते हैं, जिससे दवा का चुनाव बहुत आसान हो जाता है। रोगी में जो चीज़ ज़्यादा प्रोमिनेंट होता है उस चीज़ को हम ध्यान देते हैं, उसको रूब्रिक बनाते हैं। पेशेंट के लैंग्वेज को रिपर्टरी के रूब्रिक्स के लैंग्वेज में कन्वर्ट करते हैं, और उसके द्वारा जो मेडिसिन का सिलेक्शन होता है वो हमारे लिए एक राइट और मिनिमम मेडिसिन होती है, और रोगी उस सिलेक्टेड मेडिसिन के आधार पर ठीक हो जाता है। आशा है आप आगे का मेरा एनालिसिस आप सुनिए, और आपने जो अभी तक अपने एनालिसिस किया है दोनों में टैली कीजिए। हमारा प्रयास है कि होम्योपैथी को इतना आसान बना दिया जाए कि होम्योपैथी वर्ल्ड के नंबर 1 सिस्टम के रूप में एस्टेब्लिश्ड हो जाए। धन्यवाद। अब मैं इसका एनालिसिस पार्ट आपके साथ शेयर कर रहा हूं। इस केस में जो प्रोमिनेंट था, जो आपको भी दिखा होगा और रोगी और उसके अटेंडेंट भी यही बता रहे, फॉल्ट फाइंडिंग। हमेशा हर किसी में कुछ न कुछ कमियां निकालते रहते थे, या तो कमी निकालेंगे या तो चुप रहेंगे। यहाँ हमारे रिपर्टरी में एक रूब्रिक है, सेंसोरियस, साइलेंट, डिस्पोजिशन टू बी और फॉल्ट फाइंडिंग। या तो चुप रहेंगे या तो किसी की कमियां निकालेंगे, और यह इनका यही आदत सी बन गई है। उन्होंने कहा कि जब से हम यहाँ आए हैं तब से मुझे नींद नहीं आ रही है, मुझे गांव अच्छा लगता है, मुझे गांव चले जाना है। यहाँ एक रूब्रिक्स है, एलिमेंट्स फ्रॉम होम सिकनेस। एलिमेंट्स फ्रॉम होम सिकनेस, होम जैसा, घर जैसा माहौल नहीं मिलने से और ज़्यादा बीमार हो जाना, ये एलिमेंट्स फ्रॉम होम सिकनेस है। एक रूब्रिक और है, स्लीपलेसनेस होम सिकनेस फ्रॉम। होम सिक का मतलब क्या हुआ? होम जैसा माहौल नहीं मिलने से रोगी बीमार हो जाए या उसे नींद ना आए तो हम ये रूब्रिक का इस्तेमाल करते हैं। फिर उनके लड़के ने बताया कि हर बात को अच्छा भी कहा जाए तो ये बुरा लगा लेते हैं। इरिटेबिलिटी, टेकिंग एवरी पार्ट, एवरी थिंग्स इन बैड पार्ट। फिर
थूकने के लिए, तंबाकू थूकने के लिए वो जगह देख रहे थे, फिर हाथ में ले लिए। यहाँ एक रूब्रिक है डर्टीनेस, चलते चलते गिर जाना, किसी चीज में टकरा जाना। ऑकवर्डनेस, स्ट्राइक अगेंस्ट थिंग्स, ऑकवर्डनेस ड्रॉप्स थिंग्स। और एक और रूब्रिक है एक्सट्रीमिटीज पेन, नी पेन, कफ ड्यूरिंग। एक चीज और उन्होंने बताया था कि मुझे अपेक्षा नहीं थी इन लोगों से, अपने लड़कों से, बहुओं से मुझे ऐसी उम्मीद नहीं थी कि ये लोग हमारे साथ ऐसा व्यवहार करेंगे, लेकिन ये लोग मेरे साथ ऐसा व्यवहार कर रहे हैं। यानी जैसी उम्मीद थी वैसी उम्मीद के अनुसार उनको यहाँ मान सम्मान नहीं मिल रहा था। यहाँ रूब्रिक है एलिमेंट फ्रॉम डिसअपॉइंटमेंट। इन सभी रूब्रिक के आधार पर मैंने उन्हें कैप्सिकम दिया। कैप्सिकम एलएम पोटेंसी में लगातार 10 दिन तक दिए जाने के बाद उनकी सभी तकलीफें, उनकी कमजोरी, उनकी आलसपन, खांसी, श्वास, सब में आराम हो गया। हमने दूसरे और ऑब्जर्वेशन के लिए दूसरे 20 दिन रखा, दवा की जरूरत नहीं पड़ी और अच्छे महसूस कर रहे हैं। आज 6 महीने से ऊपर हो गया। कभी कभी जरूरत पड़ती है, वो भी काफ़ी कम हो गए हैं और हर तरह से ठीक हो गए हैं। उनका चिड़चिड़ापन, उनका ये सेंसोरियस नेचर, सब में कमियों ढूंढने, फॉल्ट फाइंडिंग का जो स्वभाव था उसमें भी काफ़ी बदलाव आ गया। और घुटने में जो दर्द था, चलने में परेशानी थी, आलसपन था, सब ठीक हो गया है। तो मैं अपेक्षा करता हूँ कि ये वीडियो, ये केस आपको काफ़ी अच्छा लगा होगा और ऐसे ही हम अगले केसेस में भी जो हमारे द्वारा जो सॉल्व केस हैं मैं आपके साथ शेयर करता रहूँगा। उससे आप भी हमारे इस मिशन को आगे बढ़ाइए। सबके लिए होम्योपैथी और इजी होम्योपैथी। ये वीडियो कैसा लगा आप मुझे ज़रूर कमेंट में भेजिएगा ताकि मुझे प्रोत्साहन मिले इस हमारी मिशन को, आपके मिशन को मिला करके होम्योपैथी को नंबर 1 सिस्टम एस्टेब्लिश किया जाए। जय हनुमान, जय होम्योपैथी, जय भारत।